हेलो गाइज, हाय। तो मैं राम बाबू, फर्स्ट ईयर MBBS मेडिकल स्टूडेंट एट समारा स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी। और मैं भी आया था मेट्रो स्टेशन। और कौन सा मेट्रो स्टेशन आया था मैं आपको दिखा रहा हूँ, पवेदा। और मैं अभी रसिया के समारा सिटी में हूँ और मेट्रो आया था। मेट्रो स्टेशन ऐसे घूम रहा था, तो आप देख सकते हो यहाँ का मेट्रो स्टेशन कितना प्यारा लगता है, कितना प्यारा मेट्रो। और ये सारे मेरे दोस्त लोग हैं, ये लोग भी साथ में आए थे। और यहाँ का मेट्रो स्टेशन कितना प्यारा लग रहा है, तो आप देख रहे हो, बहुत प्यारा है, अच्छा लग रहा है, घूमने में मज़ा आ रही है। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।